हम लोग प्रकृत संख्या के बारे में जानेंगे। हम लोग का प्रश्न प्रथम 100 प्रकृत संख्याओं में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं। तो सबसे पहले प्रकृत संख्या मतलब गिनती की संख्या को हम लोग प्रकृत संख्या कहते हैं। जैसे 1 2 3 4 5 डॉट डॉट करके अनंत तक प्रकृत संख्या होती हैं। ठीक है, तो हमारा प्रश्न है कि इनमें कितनी अभाज्य संख्याएं होंगी। तो अभाज्य संख्या मतलब होता है कि जो 2 से ना कटे, यानी अपने आप से कटे। जैसे 2 3 5 7 इस तरह से कटने पर आपको कुल 25 अभाज्य संख्याएं आएंगी। इस प्रकार हमारा उत्तर जो होगा 25 आएगा। इसी तरह का वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर शेयर करें। धन्यवाद।